हेलो गाइस, तो आज हमारे पास क्लाइंट आए हैं अभिषेक भाई। इनके लिए मैं रिकमेंड किया है ना कि अभी स्टार्टिंग में हम क्रेटीन यूज़ करेंगे। तो ये बिग मसल ब्रांड का है। इसकी पर स्कूप में 3 ग्राम क्रेटीन है। स्टार्टिंग डोज इनकी हम रखेंगे 3 ग्राम जिम से पहले और 3 ग्राम जिम के बाद। इसे ओपन करते हैं। ये अनफ्लेवर है। स्कैनर्स के ऊपर रहेगा। जैसे ढक्कन खोलेंगे तो उसके ऊपर बिग मसल की स्टैम्प होगी। वाइट कलर रहेगा। इसे ओपन करने के बाद एक स्कूप रहेगा। इस स्कूप को हम ऊपर तक ऐसे लेंगे, यूज़ करेंगे। एक ये पाउच रहेगा। इसका काम ये रहता है कि क्रेटीन में मॉइस्चर कंटेन होने से रोकता है और ये मॉइस्चर को कंटेन कर लेता है अपने अंदर, जिससे क्रेटीन के अंदर डलिया ना बने। तो इसे अपना खाना नहीं है, लास्ट तक इसमें बॉक्स में अपना रखना है और 1 महीने बाद आपको रिजल्ट दिखाते हैं।